आज विश्व पर्यावरण दिवस है, तो क्या हमारा कर्तव्य नहीं बनता कि हम अपने पर्यावरण को, अपने वातावरण को शुद्ध बनाए रखें, प्रदूषण मुक्त बनाए रखें। तो चलो आज शपथ लेते हैं, पेड़ के साथ साथ कुछ पौधे भी लगाएंगे, अपने घर पर लगाएंगे, अपने बगीचों में लगाएंगे और पर्यावरण को शुद्ध और प्रदूषण मुक्त करने में अपनी भूमिका निभाएंगे। तो चलो इस नई सोच के साथ आप सबको पर्यावरण दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।